तो गाइस आप बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि रियॉट भाई से 1 वर्सेस 1 कस्टम करो, तो क्या बोलते हो अल्फा भाई, कर लूं 1v1 कस्टम? भाई नेकी और पूछ रियॉट भाई भी ग्रुप में है, जल्दी से कस्टम बनाओ। अरे कलाम भाई, जब दो चैलेंज किंग आपस में लड़ेंगे तो बहुत मजा आएगा, हमें भी और व्यूअर्स को भी। चलो इंतजार किसका है, मैं तो तैयार हूँ। भाई मुझे लगता है कि रियॉट भाई एक तरफा जीत जाएंगे। भाई कलाम भाई, मुझे लगता है कि आप हारने वाले हो। चुप कर बे कुत्ते। भाई फुटबॉल के आर पार मारा ना भाई, कहाँ कैसे मार। अरे कौन जीतेगा? अरे बॉडी शॉट किंग जिंदाबाद। कोई नहीं काम करेगा, अभी देखो मरने वाला है। बोला था ना भाई मरने वाला है। तो गाइस अगर आपको जानना है कि विनर को